Hi students, welcome back to our SST lecture. And today in this lecture we are going to continue with the same topic that we have started in the previous video. Okay, and the name of our topic is understanding marginalization. So in first part of the video we have covered different points. We have seen introduction of marginalization. Okay, we have studied about one community, that is Adivasi. We have gone through each and everything, that how Adivasis were forced to leave their places. Okay, what problems they faced after leaving their places, and Adivasis and stereotyping, Adivasis and डेवलपमेंट, ये सारी चीजें अपन ने पहले पार्ट में कवर कर ली थी. नाउ इन द नेक्स्ट पार्ट वी विल स्टार्ट विद द पॉइंट माइनॉरिटीज एंड मार्जिनलाइजेशन. सो बी केयरफुल, बी अटेंटिव, ओके, पे योर अटेंशन ओवर हियर एंड लेट्स सी व्हाट माइनॉरिटीज एंड मार्जिनलाइजेशन वांट्स टू कन्वे अस. ओके, लेट्स स्टार्ट. The term minority is most commonly used to refer communities that are numerically small in relation to the rest of population. It encompasses issues of power, access to resource, and has social dimension. The Indian Constitution recognized that the culture of majority, the way in which society and government might express themselves, in such cases, size can be disadvantaged and can lead to the marginalization of the relatively smaller communities. Therefore, safeguards are needed to protect minority communities against the possibility of the relatively smaller communities. Constitution also protects them against any discrimination that they may face. For example, communities that are smaller in number may feel insecure. See, here minorities का मतलब क्या है वो पहले हम समझते हैं. What actually minority means? Minority का मतलब क्या होता है? The one who are in small number, okay? जो small number में होते हैं, small quantity में होते हैं, we say them that they are minor. And major means what? के जो ज़्यादा तादाद में है, ज़्यादा quantity में है, in more number, those are known to be major. So, if minority, if smaller number, या small communities in a smaller number, they may फेस मेनी प्रॉब्लम्स. ओके, क्योंकि जो मेजर होते हैं, जो मेजॉरिटी होती है, वो अपना कल्चर कुछ अलग तरीके से प्रेजेंट कर सकते हैं. एंड जस्ट बाय कीपिंग सच पॉइंट्स इन द माइंड, तो वहां पर क्या हो सकता है कि देखो, एक सबसे बड़ी चीज क्या है, द वन हु इज मेजर ही कैन बी अ रूलर, राइट, मे बी और माइट बी और कैन बी, है ना, रूलर बन सकता है. सो मिसयूज ऑफ पावर का नहीं होना चाहिए, और बहुत सारे प्रॉब्लम्स फेस कर सकते हैं माइनॉरिटीज, तो वो माइनॉरिटीज ने प्रॉब्लम फेस नहीं करना चाहिए. दैट इज द रीजन दैट आर कॉन्स्टिट्यूशन, दैट इज इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, हैव लेड टू द मेनी मेनी डिफरेंट ज्यूरिसडिक्शंस को बहुत सारे रूल्स बताए उन्होंने. ओके, सो दैट द इंटरेस्ट ऑफ द माइनॉरिटीज विल बी सेफ गार्डेड, उनकी लाइफ सिक्योर होगी. व्हाई? बिकॉज here it has been given an example के कुछ communities जो smaller quantity में है, smaller number में है, they may feel insecure. तो उनकी insecurity को दूर करने के लिए Indian constitution जो है उनके interest को safeguard करती है, protect करती है, minorities के fundamental rights को protect करने का काम Indian constitution ने बताया है, लिया है. okay, so let's move ahead. same point, let's see. This sense of insecurity may get accentuated if the relations between the minority and majority communities are fraught. The constitution provides these safeguards because it is committed to protect India's cultural diversity and to promote equality as well as justice. Judicial plays a very crucial role in upholding the law and enforcing fundamental rights. Every citizen of India can approach the courts if they believe that their fundamental rights are violated. Okay, now see over here, why do we have a law? We have a law so that we can protect our people, hai na, hamare logo ki raksha karne ke liye hamare paas law hai.
तो अगर कभी भी किसी को ऐसा लगा कि भाई हमारे फंडामेंटल राइट्स को वायलेट किया जा रहा है, एज बीइंग एन इंडियन एवरी सिटीजन ऑफ इंडिया हैव इक्वल राइट्स, ओके, एवरी सिटीजन ऑफ इंडिया ही और शी कैन एंजॉय हिज और हर ओन फंडामेंटल राइट्स, ओके। लेकिन अगर किसी को ऐसा लगे कि हमारे फंडामेंटल राइट्स वायलेट हो रहे, सो ही और शी इज फ्री टू अप्रोच इंडियन कोर्ट्स, ज्यूरिसडिक्शन के अंडर जो है हम कंप्लेंट दाखिल कर सकते हैं इफ आर लॉज सॉरी आर फंडामेंटल राइट्स आर वायलेटेड, ओके, अंडरस्टूड। यहां तक आपको समझ में आ गया, गुड। नाउ इन द नेक्स्ट पॉइंट हम क्या देखेंगे कि एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के बारे में हम स्टडी करेंगे। जैसे आदिवासी के बारे में स्टडी किया, वैसे ही एक और कम्युनिटी के बारे में स्टडी करेंगे, ओके, एंड दैट कम्युनिटी इज मुस्लिम। तो मुस्लिम एंड मार्जिनलाइजेशन, ठीक है, लेट्स स्टार्ट। सेम अगेन, आई विल रीड इट एंड देन आई विल एक्सप्लेन इट। सी, मुस्लिम्स आर 13.4% ऑफ इंडियाज़ पॉपुलेशन एंड आर कंसिडर्ड टू बी मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी इन इंडिया बिकॉज इन कंपैरिजन टू अदर कम्युनिटीज दे हैव बीन डिप्राइव्ड फ्रॉम द बेनिफिट्स ऑफ सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट। लाइक अदर माइनॉरिटीज, मुस्लिम कस्टम्स एंड प्रैक्टिसेस आर क्वाइट डिस्टिंक्ट फ्रॉम व्हाट इज सीन एज द मेन स्ट्रीम। Muslims may wear a burqa, sport a long beard, wear a fez, and this become a way to identify all Muslims. Because of this, they tend to be identified differently. देखो यहाँ पर जो है मुस्लिम्स एक ऐसी कम्युनिटी है कि उनका जो अटायर है, उनका जो प्रेजेंटेशन ऑफ लिविंग है, वो कुछ अलग है, राइट। सो इन इंडिया वी जस्ट हैव 13.4% ऑफ टोटल पॉपुलेशन, ओके, जो हमारा पॉपुलेशन है उसमें से 13.4% जो है वो मुस्लिम्स हैं, ओके। सो बीइंग अ मुस्लिम, उनका जो कल्चर है, उनका जो अपने आप को प्रेजेंट करने का तरीका है, इज क्वाइट डिफरेंट फ्रॉम अदर कम्युनिटीज। वो बुर्का पहनेंगे, वो हिजाब पहनेंगे, दे विल स्पॉट अ लॉन्ग बियर्ड ऑन देयर फेस, वो दाढ़ी, बड़ी बड़ी दाढ़ी रखेंगे, ओके, और इसकी वजह से क्या होता है, उनको आइडेंटिफाई करना ईजी हो जाता है दैट दिस पर्टिकुलर गाय और अ लेडी इज मुस्लिम, राइट। और उनको इस अलग तरीके से आइडेंटिफाई किया जा सकता है, विच इज क्वाइट ईजी टू आइडेंटिफाई दैट द पर्सन इज मुस्लिम और नॉट, क्लियर। तो ये था मुस्लिम्स के बारे में, बट लेट्स गो मोर इन डीप अबाउट मुस्लिम्स, ओके। नाउ सी हियर, देयर इज एन एक्सट्रैक्शन फ्रॉम योर टेक्स्ट। देखो हमारे यहाँ पर जो मुस्लिम कम्युनिटी है और जो अदर कम्युनिटीज है, उनका कुछ कंपैरिजन दिया हुआ है इन थ्री डिफरेंट पॉइंट्स। फर्स्ट इज एक्सेस टू बेसिक एमिनिटीज according to 2008 and 2009. Second one is literacy rate by religion according to 2011 survey. Okay, ये एक case study थी, fine. And then third one is public employment of Muslims. Again, everything is given in percentage. Okay, see the first column in the first is that is access to basic amenities. उसके अंदर जो first column है वो है religious community का. Second is पक्का house वाला, electricity, tap water. Okay, so see here percentage wise segregation दिया हुआ है. And this particular report has been given by Indian Human Development Report 2011. Okay, towards social inclusion, Oxford University prays for Institute of Applied Manpower Research. प्लानिंग कमीशन, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, न्यू दिल्ली। मतलब जो है हमारे पास ये जो एक्सट्रैक्ट है, इट्स फ्रॉम योर टेक्स्ट बुक, बट जब टेक्स्ट बुक में लिया गया है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास से लिया गया है। सो व्हेन इट गोज टू दी डिवीजन ऑफ पॉपुलेशन अकॉर्डिंग टू पक्का हाउस, हिंदू पक्का हाउस कितने हैं उनके, कितने हिंदूज पक्के हाउस में रहते हैं, 65.4, इलेक्ट्रिसिटी 75.2 यूटिलाइज होती है, एंड टैप वाटर यूज बाई हिंदूज इज 43.7। अगेन इट गोज टू द मुस्लिम, 63.8 पक्का हाउसेस, इलेक्ट्रिसिटी यूज इज 67.5, टैप वाटर 35.8, क्रिश्चियन अगेन वन कम्युनिटी, ओके, 69.3 पक्का हाउस, इलेक्ट्रिसिटी 86.2, टैप वाटर 48.0%, सिख 91.3 पक्का हाउस, इलेक्ट्रिसिटी 96.0 and tap water 49.3. Now let's move to the literacy rate, okay, by religion, according to the religion, and it was in 2011. So overall it's 74%, but when it goes to Hindus it's 63, Muslims 57,
Christians 74, Sikhs 67, Buddhists 71, and Jains 86. So here you can easily identify that which community has highest literacy rate and which community has lowest literacy rate. Now, when it goes to the public employment of Muslims, according to percentage, we have different categories. Okay, total population is 13.4 to 13.5. Unme se kitne percent population IAS bane hai? It's 3%, just 3%. IPS 4%. IFS 1.8%. You better know na IAS, IPS, IFS ka full form kya hai, right? If not, that's your work to find it out and write it in your notebook. Okay, these are civil services. And central public sector unit, that is PSU, usme 3.3 hai. State PSU mein 10.8, aur banks aur RBI mein kitne hai? Just 2.2%. ओके सो ये सारी चीजें आपको जाननी है. ओके, इट हैज बीन गिवन इन द टॉपिक. क्लियर? नाउ लेट्स मूव टू द कंक्लूजन. तो इस टॉपिक का कंक्लूजन क्या होगा? हमने क्या पढ़े हैं इस टॉपिक में? हमको क्या सीखने मिला? राइट, सो इन दिस चैप्टर वी हैव ट्राइड टू अंडरस्टैंड व्हाट इट मींस टू बी अ मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी. देर आर डिफरेंट रीजंस फॉर दिस. Each experiences marginalization in different ways. In India, there are several marginalized communities, Dalits, Adivasis, etc. This results in having low social status and not having equal access to education and other resources. Marginalized communities need to maintain their rights. Okay, अब ये marginalization का मतलब क्या है? हमने ये भी देखे हैं इस टॉपिक में कौन कौन से कम्युनिटीज़ मार्जिनलाइज्ड होते हैं. इनके अलावा भी और भी बहुत सारे कम्युनिटीज़ हैं. दोज आर मार्जिनलाइज्ड एज इन दलित्स है, आदिवासीज है, जिसको शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब्स भी बोला जाता है. दिस रिजल्ट्स इन हैविंग लो सोशल स्टेटस. जो मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी होते हैं उनका स्टेटस थोड़ा सा लो हो जाता है. बट इवन देन आर कॉन्स्टिट्यूशन हैज़ गिवन इक्वल राइट्स टू एवरीवन एंड एवरी मार्जिनलाइज्ड सोसाइटी, एवरी मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी हैव टू मेंटेन देयर ओन राइट्स. ओके, क्लियर? सो दिस वॉज एवरीथिंग अबाउट योर टॉपिक. गो थ्रू द टॉपिक, रीड इट केयरफुली अगेन. ओके, एंड फील फ्री टू अप्रोच इफ यू हैव एनी डाउट. Okay, till that time, have a great day, great time ahead. Bye-bye, take care.